क्या आप परेशान हैं? हर 2-4 साल में वाटर प्रूफिंग का खर्चा करना पड़ता है। लीकेज, सीपेज, पानी का रिसाव, दरारें हमारे बांधकाम को बदसूरत बना देती है। जोगानी वाटर प्रूफिंग मेश ARACC कोटिंग ग्लास फाइबर मेश इस समस्या का है सही समाधान। वाटर प्रूफिंग मेश कोई भी केमिकल से कीजिए। जोगानी वाटर प्रूफिंग मेश का इस्तेमाल अवश्य कीजिए। जोगानी वाटर प्रूफिंग मेश, दरारों की छुट्टी। अधिक जानकारी के लिए हमारे वेबसाइट पर या हमारे दिए हुए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। थैंक यू।